हेलो एवरीवन, सीमास किचन में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे सांभर। सांभर एक साउथ इंडियन डिश है और इसे सभी लोग बहुत पसंद करते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। बहुत सारी इसमें सब्जियां पड़ती हैं जो काफ़ी हेल्दी होती हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सांभर बनाने के लिए 1 कप तूर दाल ले लेंगे, अरहर की दाल भी कहते हैं इसे। स्वादानुसार या 1 छोटा चम्मच नमक ले लेंगे। 1/4 छोटा चम्मच हम हल्दी लेंगे। अब हम एक गहरे बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लें तूर दाल को और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लें। 2-3 बार धो लें इसे रगड़ रगड़ के। दाल हमारी धुल चुकी है। अब इसे हम कुकर में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसमें हम पानी डाल दें। पानी का कोई नाप नहीं है, हम पानी उतना डालें जिससे हमारी दाल जो है वो पूरी तरह से भीग जाए, डीप हो जाए। और इसमें अब नमक डाल दें और हल्दी को डाल दें और इसे हम कुकर को बंद करके 3 सीटी आने तक इसे हम कुक कर लेंगे। तो जब तक हमारी दाल कुक होती है हम अपने बाकी के इंग्रेडिएंट देख लेते हैं। सांभर की ग्रेवी बनाने के लिए हम 2 मीडियम आकार के टमाटर ले लेंगे और इसे बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। और 1 बड़ा चम्मच हम कुकिंग ऑयल लेंगे और 2 इंच अदरक लेकर के उसे हम बड़े टुकड़ों में काट लेंगे। आधा छोटा चम्मच राई ले लेंगे और आधा छोटा चम्मच जीरा, 2 चिटकी हींग और थोड़ी सी कड़ी पत्ता ले लेते हैं। दाल हमारी पक चुकी है। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। जब तक इसका प्रेशर निकलता है कुकर से तो हमारी जो ग्रेवी है हम उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम पैन रखेंगे। पैन गरम हो चुका है, इसमें हम ऑयल डाल दें। ऑयल गरम हो चुका है, हम जीरा डाल देते हैं। जीरा चटकने लगा है, अब इसमें राई डाल दें। राई कड़कने लगी है, अब इसमें हींग डाल देते हैं। कड़ी पत्ता को भी डाल दें साथ में और अदरक को डाल दें। साथ में हम टमाटर भी डाल दें और इन्हें अब अच्छी तरह से हम मिक्स कर लें। फ्लेम को बिल्कुल धीमा रखें। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके हम टमाटर के गलने तक इसे कुक कर लेंगे। पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है इसमें। जब तक हमारी ग्रेवी की इंग्रेडिएंट कुक हो रहे हैं तब तक हम नेक्स्ट इंग्रेडिएंट को देख लेते हैं। सांभर बनाने के लिए हमने कुछ वेजिटेबल लिए हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर हमने 1 मीडियम आकार का प्याज लिया है जिसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है। 2 मीडियम आकार के बैगन लेकर के उसे रफली चॉप कर लिया है और थोड़ी सी हमने फ्रेंच बीन भी ले ली है यहाँ पर। और ड्रम स्टिक ले लिया है, हमें इसे सहजन की फली भी कहते हैं। और परवल लेकर के उसके छिलके को हमने छील लिया है और इस तरह से इसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है। और 4 हरी मिर्च ले ली है। सब्जियां आप अपने इच्छानुसार कोई भी रख सकते हैं जो आपको पसंद है। साथ ही हमने 2 मीडियम आकार के टमाटर लिए जिसे रफली चॉप कर लिया है। 1/4 कप से थोड़ा सा कम ही इमली का पल्प ले लेंगे। 1 बड़ा चम्मच कुकिंग ऑयल ले लेंगे। थोड़ी सी धनिया की पत्ती ले लेंगे और ये हमने 2 बड़ा चम्मच सांभर मसाला लिया है। सांभर मसाला होममेड है और अगर इसकी रेसिपी आपको सीखनी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, मैं इसकी जल्दी वीडियो अपलोड करूँगी। थोड़ा सा गुड़ ले लेंगे या 2 बड़ा चम्मच गुड़ लेंगे। गुड़ हम तभी डालते हैं जब हम टमाटर डाल रहे हैं। अगर टमाटर आप नहीं डाल रहे हैं यहाँ पे तो गुड़ को अवॉइड कर सकते हैं। और थोड़ी सी कड़ी पत्ता ले लेंगे। साथ में राई ले लेंगे 1/4 छोटा चम्मच, आधा छोटा चम्मच जीरा, 1 चिटकी हींग और नमक स्वादानुसार। ध्यान रहे कि हमने दाल में भी नमक डाला हुआ है तो हम नमक उसी हिसाब से डालेंगे। 1/4 छोटा चम्मच यहाँ पे हम हल्दी लेंगे। 1 छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लेंगे। ये बहुत स्पाइसी नहीं है, ये कलर के लिए है। इधर हमारी सांभर की जो ग्रेवी थी वो अच्छी तरह से कुक हो चुकी है। अब इसे एक प्लेट में निकाल करके हम इसे ठंडा कर लेते हैं। हमने जिस पैन में ग्रेवी को कुक किया था हमने उसी पैन को इस पे रखा हुआ है वापस। आप चाहे तो इसकी जगह पे दूसरे बर्तन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो पैन हमारा गरम है और इसमें हम ऑयल डाल देते हैं। ऑयल गरम हो चुका है, जीरा डाल दें। जीरा चटकने लगा है, राई डाल देते हैं। करी पत्ता डाल दें, हींग डाल दें। अब इसमें हम प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च को भी डाल दें। इसे बस हम मिक्स करेंगे, इसे भूनना नहीं है बिल्कुल भी।
बाकी के वेजिटेबल्स को भी हम इसमें डाल देते हैं। सभी वेजिटेबल्स हमने पैन में डाल दिए। अब इन्हें अच्छी तरह से चला लें। इन सब्जियों को हमें बहुत अच्छी तरह से भूनना नहीं है, बस हमें ऑयल और जो हमने छौंकने के लिए जो इंग्रेडिएंट इसमें डाले थे बस उन्हीं को मिक्स करना है। टमाटर डाल दें, हल्दी डाल दें, नमक डाल दें। अब मिक्स कर लें। सभी वेजिटेबल्स को हमने मिक्स कर लिया है। बाकी के इंग्रेडिएंट हम इसमें बिल्कुल भी नहीं डालेंगे अभी। सबसे पहले हम इन सब्जियों को दाल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो हमारी दाल हाफ कुक हुई है। 3 सीटी में हम बहुत कुक नहीं करेंगे इसे। इस तरह से देखिए दाल कुक हुई है। तो इसमें हम वेजिटेबल्स को डाल दें। अब इसे अच्छी तरह से दाल के साथ मिक्स कर लें। अब इसमें हम इमली का पल्प डालेंगे, सांभर मसाला डालेंगे, गुड़ को डालेंगे और अब इसमें हमें कितना पतला रखना है उसी हिसाब से पानी डाल देंगे। तो हमने यहाँ पे 2 से 2.5 कप तक पानी डाला हुआ है और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। अभी हम कुकर को अच्छी तरह से ढक्कन को बंद नहीं करेंगे। अभी हम इसके ऊपर रख के ही इसे कुक करेंगे। जब तक हमारे दाल में उबाल आता है, कुक होता है, तब तक हम सांभर की जो ग्रेवी है उसे हम मिक्सी जार में डाल करके उसे हम पेस्ट बना लेते हैं। जो ग्रेवी के लिए हमारी इंग्रेडिएंट थी वो अच्छी तरह से ठंडी हो चुकी है। अब इसे मिक्सी जार में डाल करके हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे हम उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। अब कुकर खोल के हम चेक कर लेते हैं। बहुत अच्छी तरह से खदक गई है दाल हमारी। अब इसमें से खुशबू भी आने लगी है थोड़ी थोड़ी। इन्हें चला दें। अब हमारी ग्रेवी जो है उसे डाल देते हैं हम इसमें। साथ में हम लाल मिर्च डाल दें। लाल मिर्च को हमने स्टार्टिंग में बिल्कुल भी सब्जी में नहीं डाला था क्योंकि ये कलर के लिए है और इसे ऊपर से डालने से जो इसका टेस्ट है उसका अरोमा बहुत अच्छा आता है। तो हम इसी समय डालेंगे लाल मिर्च को। भी इसे मिक्स कर दें अच्छी तरह से। अब इसमें धनिया पत्ती डाल दें। चला लें। अब हम इसके ढक्कन को बंद करके एक बार फिर 3 से 4 सीटी इसमें लगाएंगे हम और इसे कुक करेंगे। तो हमारी सभी सीटी कंप्लीट हो चुकी हैं। तो अब इसे हम गैस को बंद कर दें और इसे ठंडा होने का वेट करें। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम तड़के की तैयारी कर लेते हैं। तो हमें सांभर में तड़का भी देना है, तो हम इसके इंग्रेडिएंट को भी एक बार देख लें। तड़के के लिए हमने 1 बड़ा चम्मच देसी घी लिया है और इसकी जगह पे हम कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। और आधा छोटा चम्मच हम यहाँ पे राई लेंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा और थोड़ी सी कड़ी पत्ता ले लेंगे। सीटी पूरी निकल चुकी है और दाल बहुत खूबसूरत लग रही है देखने में। इसे हम चला करके चेक कर लें। सभी वेजिटेबल्स जो हैं वो गल चुके हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से। गैस ऑन करेंगे और इसके अब हम तड़के का पैन रखेंगे। पैन गरम हो चुका है। घी डाल दें इसमें। घी मेल्ट हो चुका है। इसमें जीरा डाल दें, साथ में राई को डाल दें, कड़ी पत्ता डाल दें। कड़ी पत्ता डालते समय ध्यान जरूर रखें, बहुत तेज ऊपर की तरफ जंप करता है तो जलने की संभावना रहती है, इसलिए फ्लेम को कम ही रखें। इसे अच्छी तरह से चला करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। तड़का हमारा तैयार हो चुका है। अब इसे हम कुकर में डाल करके हम दाल को फ्राई कर लें। कुकर का ढक्कन हटा करके हम फ्राई पैन को अंदर ही डालेंगे और ढक्कन ऊपर से तुरंत कवर कर देंगे ताकि इसकी जो खुशबू है वो बाहर ना निकले। बहुत सावधानी से हमें इसे दाल में
डालना होता है क्योंकि बहुत तेज़ी के साथ ये ऊपर आने लगता है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें से और कलर भी बहुत सुंदर लग रहा है इसका। अब हम इसे सर्व करेंगे। सांभर हमारा सर्व करने के लिए अच्छी तरह से तैयार है। सांभर को हम प्लेन राइस के साथ, डोसे के साथ, इडली और वड़े के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, सभी को बहुत पसंद आता है। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपने मुझे कहीं फॉलो नहीं किया है तो फॉलो करें, लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। थैंक यू।